गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग इंग्लिश पढ़ेंगे और बच्चों आज हम इंग्लिश में साउंड ऑफ आई पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, ये आपकी इंग्लिश की बुक के पेज नंबर 20 पर है। ठीक है बच्चों, इससे पहले भी हम साउंड ऑफ आई पढ़ चुके हैं। देखो पेज नंबर 19 पर। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे भी साउंड ऑफ आई है, इसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले हम इन्हें पढ़ेंगे और उसके बाद इन्हें अपनी इंग्लिश की कॉपी में लिखेंगे। ठीक है, तो आप लोग मेरे साथ साथ बोलना बच्चों। LIP लिप, लिप मीन्स होठ। ZIP जिप, जिप मीन्स चैन। SIP सिप, सिप मीन्स घूंट लेना। DIP डिप, डिप मीन्स यहाँ पे देखो ये टी बैग है और ये क्या है, ये कप। तो ये कप को, मैं टी बैग को कप में डिप कर रहे हैं। ठीक है, और यहाँ पे देखो KICK किक, किक मीन्स मारना। LICK लिक, लिक मीन्स चाटना। PICK पिक, पिक मीन्स उठाना। ये देखो मिट्टी उठा रहे हैं ना इससे। अब यहाँ पे देखो बच्चों KING किंग, किंग मीन्स राजा। RING रिंग, रिंग मीन्स अंगूठी। SING सिंग, सिंग मीन्स गाना, गाना। अब बच्चों यहाँ पे देखो फोनिकल ड्रिल्स। SIX सिक्स, HIP हिप, LINK लिंक, HILL हिल, LIGHT लाइट, FIX फिक्स, DIP डिप, SINK सिंक, MILL मिल, NIGHT नाइट, MIX मिक्स, SHIP शिप, PINK पिंक, BILL बिल, RIGHT राइट। ठीक है बच्चों, अब बच्चों इनको हम अपनी कॉपी में लिखेंगे, तो आप जल्दी से अपनी इंग्लिश की कॉपी निकाल लो। बच्चों अब हम इन्हें अपनी कॉपी में लिखेंगे, तो सबसे पहले बच्चों हम हेडिंग मेंशन कर लेते हैं। साउंड ऑफ आई। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले हम लिखेंगे LIP लिप, लिप मीन्स बच्चों लिप मीन्स होते हैं होठ। ठीक है, उसके बाद बच्चों ZIP जिप, जिप मीन्स बच्चों जिप मीन्स होती है चैन। ठीक है, उसके बाद बच्चों KICK किक, किक मीन्स होता है बच्चों मारना, किक मारना। ठीक है, पैरों से। ठीक है, उसके बाद बच्चों हम लिखेंगे KING किंग, किंग मीन्स होता है बच्चों राजा। उसके बाद RING रिंग, रिंग मीन्स होती है बच्चों अंगूठी, अंगूठी। ठीक है बच्चों, ये बच्चों आपको सुंदर सुंदर अपनी कॉपी में लिखना है और इनको याद भी करना है आपको स्पेलिंग्स के साथ। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।